तो आज है 2 अप्रैल 2026 और मैं अपनी लाइफ का पहली बार टायर बदलने वाला हूँ। मैकेनिक का हिसाब अब मेरी बना हार गए मिस्त्री साहब। बना वो तो बन नहीं है मिस्त्री साहब हूँ। बना बना 15 मिनट की बना। नॉर्मल बनियो ठीक में। अरे तू बना वो काम आएगी। अच्छा जो मिस्त्री सामने ने काम आएगी दी आगे चल के जो करेंगे रुक जाओ यहाँ पे। बना पहली बार बदल दूँ बस बन गया। हेलो गाइस लंबी करके बना। घंटा की जितनी बने स्टोरेज भी बहुत है फोन में। 2000 GB खरीदी है मैंने। फिर एक ही तरह के बना दूं। अरे तू बनाया जा बस ऐसे ही। हाँ नॉर्मल कैमरा से बनी हो जी 1 पॉइंट से। अबे नॉर्मल से ही बना रहा हूँ। स्नैपचैट से ना बना रहा हूँ। तो वैसे अब नीचे का भी देखो। बोले मत कुछ भी बनाया जा बस। वीडियो देखा तो इस चैनल में दिक्कत आ चुकी है। यहाँ से ढंग से सीरत में से ढंग से बनती है।
तो पहले फोन बंद कर ले। ये उठ चुकी है गाड़ी अब जैक से। ये रहा। ये आगे इसके नीचे हाइट, एक हाइट की थी तो अब मिल चुकी है। अब मैं इससे बदल सकता हूँ इसको। चलिए। तो हेलो दोस्तों, जैसा कि मैं आपको बता रहा था कि मेरा फर्स्ट टाइम था टायर चेंज करने का, तो जिसकी वजह से मेरे को इतनी नॉलेज नहीं थी फर्स्ट टाइम की वजह से। तो जैसे मेरे को ये बाद में पता लगा कि टायर चेंज करने के टाइम पे जो जैक होता है और जो गाड़ी होती है वो सरफेस जो वो प्लेन होना चाहिए, दोनों अनइवन सरफेस पे नहीं होना चाहिए। जैसे कि मैंने अभी करा वो अनइवन सरफेस था, मतलब दोनों टायर में सरफेस थोड़ा सा अनइवन था, माइनर अनइवन था। और जो जैक था वो मैंने मिडल में लगाया, जबकि जैक जो जिस टायर में हमको चेंज करना है, जिस टायर को चेंज करना है उस तरफ लगाना होता है, पर मैंने मिडल में लगाया तो फर्स्ट टाइम। तो मिडल में लगाने के बाद एक रेंज पे आने के बाद जब टायर उठा, जब गाड़ी आगे से उठी, तो जिस तरफ को सरफेस अनइवन था उस तरफ को जो गाड़ी है वो मूव कर गई, मतलब इधर से इधर बेंड हो गई। फिर क्योंकि सरफेस बहुत माइनर अनइवन था तो जो जैक है वो तो गिर गया और जो टायर गाड़ी है वो शिफ्ट हो गई। क्योंकि मेरा फर्स्ट टाइम तो आई लिटिल बिट स्कैर्ड, मैं थोड़ा सा डर गया, मैंने कि ये क्या हो गया अचानक से। फिर उसके बाद मैंने गाड़ी को बैक करके इवन सरफेस पर लाया जहाँ पे दोनों सरफेस इक्वल थे। उसके बाद जैक को जहाँ पे जिस टायर को मेरे को चेंज करना था उस टायर के जस्ट साइड में मैंने वो लगाया, मिडल में नहीं लगा के उस तरफ जैक को लगाया और उसको अपलिफ्ट करा। उसके बाद फिर टायर चेंज करा एंड देन जैक को रिमूव करा, और यही था। और क्योंकि मेरा फर्स्ट टाइम था जो, तो मेरी गाड़ी में बैकअप जैक था, दो जैक थे। पहला जो जैक था जिससे मैंने मिडल में लगा कर उठाया था वो जैक ख़राब हो गया, क्योंकि वो जैसे मैंने उठाया वो एक तरफ कुछ बेंड हुआ, तो वो जो जैक की रॉड होती है ना बीच में जो उसके ऊपर स्प्रिंग होती है जिसमें, वो टूट गई और वो एक तरफ को बेंड हो गया। तो जो दूसरा जैक था फिर उससे अपलिफ्ट करा मैंने दोबारा। और यही है। अब मेरे को काफ़ी ज़्यादा, मतलब एक्सपर्ट तो नहीं है पर जितनी पहली नॉलेज थी उससे काफ़ी ज़्यादा नॉलेज अब आ जाएगी, आ चुकी है मेरे को पहले टाइम जैक चेंज करने से, सॉरी स्टेपनी चेंज करने से। और ये क्योंकि वीडियो मैं बाद में शूट कर रहा हूँ, क्योंकि मैंने वहाँ खोलने तक ही करे, उसके बाद मैंने फिर वीडियो शूट नहीं कर पाया, मैंने फिर चेंज करा टायर। तो यही है, बस यही।